दानिश भाई, वो दानिश भाई ये डंडा पकड़ा, खैर है किसी की फेंटी लगानी है? नहीं यार, ये मुर्गियों को ना, ये इस टाइम इनका जिम चल रहा है और ये बस अभी अभी इनको शिफ्ट। ये मुर्गियों का जिम है? ये मुर्गियों का जिम है जी, जिधर ये अपनी एक्सरसाइज करती हैं माशाल्लाह से। और जो आपने लास्ट टाइम भी वीडियो देखी थी जो बहुत सारे माशाल्लाह से वायरल भी गई थी हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, तो ये है जी बेसिकली ये जो मैं अपने कस्टमर्स को कहता भी होता हूँ कि आप कोशिश किया करें अपने सेटअप पे एक कॉर्नर में जो है ना वो इस तरह का एक जो है वो सेटअप बनाएं जिधर इनको रिलैक्सेशन के लिए ये इस पर प्रॉपर जो है ना इनको जो है वो कंफर्ट लेवल इनका बहुत बढ़ता है, इनकी जो जॉइंट्स हैं वो स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो ये आपने जिस भी सेटअप, जिस तरह का भी वीवीआईपी सेटअप बनाया ना, ये इस तरह की एक जो जिम है ना इनकी, ये लाजमी नरम मट्टी के साथ इनको बना के दें।